ये देखिए सोनालिका 60 का दम। पैसे चढ़ा रहा है किसान पे, सिरों पे चला रखा है ट्रैक्टर। हमारे यहाँ 650-700 रुपये घंटा का रेट है। ये मुझे सबसे बढ़िया बिजनेस लगा। आप सड़क का भाड़ा करते हो, ट्रैक्टर ट्रोले चलाते हो, एक्सीडेंट का डर, पुलिस का डर। एक ट्रैक्टर बनाओ, उस पर मांझा लगा दो परमानेंट। 3-4 लाख का पुराना लो, नया मत लो, और लगा के उस पर खड़ा कर दो। रोज़ खोलने भेजने का भी झंझट ख़त्म, और ग्राहक आपके पास खुद आएंगे। ट्रैक्टर मुश्किल से 3.5-4 लीटर, 4 लीटर ज़रूर खरा होगा, बड़ा ट्रैक्टर है। 4 सत्ते 28, मैं सर्विस सब खर्चा लगा कर 300 रुपये का खर्चा है। 700 रुपये ले रहा है, 400 रुपये घंटा बचा रहा है। आप एक दिन में 1000 रुपये रोज़ की भी बचत लगा लो बड़े आराम से। और सीजन होते हैं साल में 4-5 बार नंबर आता है। ये लगा लीजिए, साल भर में खर्चा काट के 2 लाख रुपए कहीं नहीं गए बचत के। 3 साल में दोनों चीज़ की कीमत साफ, बाकी फिर फ्री का अपना रोज़ चलाओ। और मैं तो वहाँ का रेट बता रहा हूँ, जैसे हमारे गांव में कम काम है, कई लोगों ने ये बना रखे कंप्यूटर मांझे। आप ज़्यादा मेहनत करोगे, क्षेत्र में निकल जाओगे, दूर दूर तक खादर में निकल जाओगे, तो आपको हौस नहीं मिलेगा। 1 या 2 ड्राइवर भी साथ रखने पड़ेंगे। तो दोस्तों, सबसे बढ़िया बिजनेस है ये उनके लिए है जो पढ़े लिखे भी हैं या कम पढ़े लिखे हैं, नौकरी लग नहीं पाई, और खेती ज़्यादा नहीं है क्योंकि आजकल ज़मीन घटती जा रही है। तो वो युवा वर्ग जो तौहीन ना समझते हैं इस काम की, वो इस काम को कर सकते हैं बड़े आराम से। दोस्तों, मेरी बात अच्छी लगी हो तो ज़रूर लाइक करना। नमस्कार।